हेलो बच्चों, आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाऊंगा। मुझे मियाँ मिठू कहते हैं और मैं अपने मामा पापा के साथ रहता हूँ। मज़े से चोरी खाता हूँ, फल खाता हूँ और उड़ता हूँ। मुझे सब बच्चों से दोस्ती करना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब आप मुझे कैद करते हैं तो मैं उदास हो जाता हूँ। इसलिए मुझे कैद ना करें ताकि मैं भी अपने घर वालों के साथ खुश रहूँ। ओके, बाय, फिर मिलेंगे।